वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट एंड हैप्पी। सो आज का वीडियो होने वाला है एक ट्रैवल ब्लॉग से। मैं अपने घर से कुछ दूर घूमने आई हूँ, तो ऑल ऑफ सडन आज का एक प्लान हो गया कि हमें घूमने जाना है। यहीं पास में ही है एक डैम है, वहाँ पे घूमने जाना है। घूमने जा रहे हैं सपुआ डैम। हम जा रहे हैं, मेरी मदर इन लॉ, मेरा ब्रदर इन लॉ, क्रिस्टी और मैं, हम चार आज घूमने जा रहे हैं। जा पुचू देखो काउ किन खाउछ। हम लोग यहाँ पे रुके हैं लंच करने के लिए। हम लोग आगे हैं OD19 में एंड यहाँ पे हमने ऑर्डर दे दिया है। तो हम चार लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। क्रिस्टी, ये हमारा स्टार्टर है जो कि सब खा चुके हैं। ऑलरेडी फिनिश हो चुका है, सबको भूख लग रहा है बहुत ज्यादा। और क्रिस्टी को बहुत जोरों की भूख लगी है, फिर भी वो मोबाइल देखे जा रही है, कार्टून देख रही है।
मुझे दोस्तों दिवा कर दे अबे सुनो अब दे खाली मत अल्प अल्प देबे तो करने देखो ठीक देखो अरे बाप रे ढाली दो तो खाली क्रिस्टीन ने ये हमको देख समझ फोटो खाली खा जाओ तू खाची बोले दिवा खाची अरे देख मामा फोटो देख फोटो सर देख फोटो हे हम फोटो हमको देख फोटो हां ने नु कौन नु हम लो वीडियो वाला खाली वाला फोटो कुछ खाची देखो कुछ खाची बना एपटे देव खाऊ देव प्लेट सफा है चलानी एपटे पुचू खाऊ बो बो ना मम बो Bagi bro. Kali, berapa sih aku?